Hello students, good morning everyone. Welcome to Pahuja Law Academy. So today we are going to study the Sales of Goods Act, right? This is the demo for the Sale of Goods Act, that is SOGA. Now when I, first of all, why I am using the word SOGA? Why I am using the word short form? Can I use it? Yes. I can use it. I can use the short form SOGA. I can use the short form IPC, TPA, CRPC, CPC, even in my mains answer writing. But when I am using the short form or when I am writing the short form in my answer, I have to write for brevity or hereinafter. I have to write either for brevity or hereinafter referred in my answer along with the short form that I am using, right? Anyway, so when I am talking about the Sales of Goods Act, right? So what we are going to do today is we are going to break each and every word. So first of all, we have to understand what do you mean by sale and we have to understand what do you mean by गुड्स, क्योंकि जब तक हमें सेल ही नहीं पता क्या होता है या गुड्स ही नहीं पता क्या है तो सोगा समझ में ही नहीं आएगा. ठीक है, तो इसीलिए हम एकदम वेरी बेसिक से आई एम गोइंग टू स्टार्ट. व्हाट डू यू मीन बाय सेल एंड व्हाट डू यू मीन बाय गुड्स. सो लेट्स स्टार्ट विद सेल. राइट नाउ, व्हाट डू यू मीन बाय सेल? कैन आई से दैट सेल इज एनी ट्रांजैक्शन? Right? Any transaction means कुछ भी, any buying, any selling, any trade, किसी भी तरीके का कोई transaction involved है, right? या फिर अगर मैं इसको और simpler terms में convert कर दूं, तो क्या मैं कह सकती हूँ कि ये एक तरीके का transfer है? I can say that, right? That it is a kind of a transfer. Because if supposedly this is A and this is B, so what is sale? I will give B some money. Suppose I gave him rupees 10 and B will give me suppose chocolate. So that means I am transferring something to B and B is transferring something to me, right? And this is the transaction that is taking place. So can I say that this is sale? Yes ma'am, because B is selling something to me. Correct. Now let us take another example. Now, you remove this chocolate from here. Let's assume B is the beggar. You are A, B is the beggar. You gave rupees 10 to the beggar. ठीक है? आपने एक beggar को 10 रुपए दे दिए. तो ये भी तो transfer किया आपने, right? मैं अभी बोल ही रही हूँ आपको कि sale क्या है? Sale है एक transfer. तो आपके दिमाग में ये क्वेश्चन आएगा कि मैम इस हिसाब से तो ये भी सेल होना चाहिए, लेकिन क्या ये सेल होगा? नहीं. तो फिर हम डिटरमाइन कैसे करें कि कौन सा ट्रांसफर सेल है? ये तो बड़ा डिफिकल्ट हो गया. बिकॉज व्हेन आई एम सेइंग दैट सेल इज ट्रांसफर, देन हाउ विल आई डिटरमाइन दैट विच ट्रांसफर इज सेल? कौन सा ट्रांसफर सेल होगा, है ना? तो इसीलिए हम पढ़ते हैं ट्रांसफर का एक लिटमस टेस्ट. लिटमस टेस्ट मतलब एसेंशियल टेस्ट, कि आप बस ये वाला टेस्ट अप्लाई करके देखेंगे और आपको अपने क्वेश्चन का आंसर मिल जाएगा कि वो ट्रांसफर सेल है या नहीं है. नाउ व्हाट इज द लिटमस टेस्ट? लिटमस टेस्ट ऑफ ट्रांसफर इज क्रिएशन ऑफ न्यू इंटरेस्ट. मतलब जब आप कोई ट्रांसफर कर रहे हैं तो क्या आपके फेवर में एक नया इंटरेस्ट क्रिएट हो रहा है? लाइक फर्स्ट ट्रांजैक्शन में जब आपने एक शॉपकीपर को 10 रुपए दिए, तो क्या आपने उससे एक्सपेक्ट किया दैट ही विल गिव यू अ चॉकलेट इन रिटर्न? यस. So there was a creation of new interest in your favor. That means you are expecting
that definitely this person have to give me something in return. There was in your mind कि any new interest will be created in my favor. मेरे favor में एक नया interest पक्का create होगा क्योंकि मैं उसको पैसे इसलिए दे रहा हूँ because I want something in return, right? But when you gave rupees 10 to a beggar, did you expect something in return? क्या आपको कभी भी ऐसा होता है कि आप बेगर को 10 रुपए दे रहे हैं तो आपको वो बदले में चॉकलेट देगा कि और पैसे देगा? दैट मीन्स व्हेन यू आर गिविंग समथिंग टू अ बेगर, आप बहुत क्लियर हैं कि कोई नया इंटरेस्ट क्रिएट नहीं होने वाला है. ठीक है, तो कहने का मतलब है कोई भी ऐसा ट्रांसफर जिसमें आपके फेवर में एक नया इंटरेस्ट क्रिएट हो जाए, क्रिएशन ऑफ न्यू इंटरेस्ट इन योर favor, that transfer will be termed as sale. And when there is no creation of new interest, it can be a normal transfer, but it will not be a sale. That means it is very easy. What is sale? Sale is any kind of transaction. Transaction means any kind of transfer, right? Now, what kind of transfer? अब हर ट्रांसफर तो सेल नहीं है, तो हमने क्या किया, हमने एक लिटमस टेस्ट पढ़ा कि एनी काइंड ऑफ ट्रांसफर इन विच अ न्यू इंटरेस्ट इज क्रिएटेड इन माय फेवर, एनी न्यू इंटरेस्ट विच इज क्रिएटेड इन माय फेवर, देन दैट ट्रांसफर विल बी सेल. इफ नो न्यू इंटरेस्ट इज क्रिएटेड, इट विल बी अ नॉर्मल ट्रांसफर बट नॉट सेल. राइट, नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन कम्स क्रिएशन ऑफ न्यू इंटरेस्ट. अब ये जो नया इंटरेस्ट क्रिएट हुआ है, क्या ये इंटरेस्ट एब्सोल्यूट भी हो सकता है या लिमिटेड भी हो सकता है? सो द आंसर इज दिस न्यू इंटरेस्ट कैन बी बोथ. क्रिएशन ऑफ न्यू इंटरेस्ट कैन बी एब्सोल्यूट ऑल्सो एंड कैन बी लिमिटेड ऑल्सो. जब मैं ये बोलती हूँ तो इसका क्या मतलब है? इसका ये मतलब है एब्सोल्यूट इंटरेस्ट अगर क्रिएट होगा तो मेरे पास क्या आ जाएगी? मेरे पास उस चीज की ओनरशिप आ जाएगी. आपने 10 रुपीज दिए एंड यू टुक द चॉकलेट फ्रॉम द शॉपकीपर, इसका मतलब वो क्या है? दैट ट्रांसफर इज सेल. क्या आपके फेवर में एक एब्सोल्यूट इंटरेस्ट क्रिएट हुआ है? यस, दैट चॉकलेट ओनली बिलोंग्स टू यू. नोबडी कैन टेक दैट चॉकलेट फ्रॉम यू विदाउट योर परमिशन नाउ, नॉट इवन द शॉपकीपर, राइट? वंस यू हैव अटेन द कंप्लीट और एब्सोल्यूट इंटरेस्ट, यू आर द कंप्लीट ओनर ऑफ दैट पर्टिकुलर थिंग. लाइक फॉर एग्जाम्पल, आप दुकान पे गए, आपने बैरक मांगा सोगा का, आपने शॉपकीपर को लेट सपोज 100 रुपीज दिए, उसने आपको बेयर एक्ट दे दिया. नाउ क्या वो बेयर एक्ट का नया इंटरेस्ट जो आपके फेवर में क्रिएट हुआ, क्या वो एब्सोल्यूट है? यस, आपको पूरा बेयर एक्ट दे दिया उन्होंने. क्या अब आप उसके ओनर हैं? यस. तो एब्सोल्यूट इंटरेस्ट जब क्रिएट हो रहा है तो हमेशा क्या होते हैं आप? ओनर. क्या ट्रांसफर होती है? ओनरशिप. दैट मीन्स नाउ Nobody without your permission can take the bear act from you. इसका मतलब new interest जो है वो absolute भी हो सकता है और limited भी. Absolute हमें समझ आ गया कि जब भी absolute interest create होगा then I will be the owner. मैं ही owner बनूंगा. Limited interest कैसे? Limited interest जैसे lease, mortgage. Like for example, आपने लोन पे गाड़ी ली है, बैंक से आपने लोन लिया, आपने कार परचेज कर ली, क्या आपके फेवर में एक इंटरेस्ट क्रिएट हुआ? हम लिटमस टेस्ट अप्लाई कर रहे हैं. वेदर आ इंटरेस्ट इज क्रिएटेड इन योर फेवर, द आंसर इज यस, क्योंकि आपने लोन पे गाड़ी ली है तो अब आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि वो गाड़ी आपको ही मिलेगी. करेक्ट, आपको गाड़ी मिल गई, लेकिन क्या आप उसके एब्सोल्यूट ओनर बन गए हैं अभी? नहीं. इसका मतलब आपका नया इंटरेस्ट क्रिएट तो हुआ है लेकिन एक लिमिटेड टाइम के लिए. मतलब कि अगर आप बैंक का लोन नहीं चुका पाए तो क्या बैंक आपसे वो गाड़ी ले जाएगा? द आंसर इज यस. इसका मतलब
पहले वाले ट्रांजैक्शन में, चलो कार का ही एग्जाम्पल ले लेते हैं, फर्स्ट ट्रांजैक्शन में आप शोरूम पे गए, आपने पूरा कैश दिया 10 लाख रुपीस और गाड़ी ले ली, तो ये कैसा इंटरेस्ट क्रिएट हुआ है? एब्सोल्यूट इंटरेस्ट। आपको अब किसी को कुछ पैसा नहीं देना, आप डायरेक्टली गए 10 लाख रुपीज लेके और आपने गाड़ी परचेज कर ली, तो क्या आप अब उस गाड़ी के एब्सोल्यूट ओनर हैं? द आंसर इज यस। क्रिएट हुआ ना नया इंटरेस्ट। अब दूसरा, आप शोरूम गए गाड़ी लेने, अब आपने बैंक से 10 लाख रुपए लोन लेके दिए हैं, तो शोरूम वालों को तो पैसा मिल गया, क्रिएशन ऑफ न्यू इंटरेस्ट सेकेंड ट्रांजैक्शन में भी हुआ, लेकिन इस ट्रांजैक्शन में क्या एब्सोल्यूट इंटरेस्ट क्रिएट हुआ? नहीं। कौन सा इंटरेस्ट क्रिएट हुआ? लिमिटेड इंटरेस्ट क्रिएट हुआ। इसका मतलब अगर आप बैंक का लोन रीपे नहीं कर पाए तो बैंक आपकी कार को वापस ले जाएगा। इसका मतलब लिमिटेड इंटरेस्ट इज फॉर द लिमिटेड टाइम, ठीक है, एंड एब्सोल्यूट इंटरेस्ट इज एब्सोल्यूट। इसका मतलब कि अगर लिमिटेड इंटरेस्ट क्रिएट हो रहा है तो ये ना मतलब नहीं है कि सेल नहीं है। सेल का मैंने आपको लिटमस टेस्ट बता दिया, सेल का सिंपल लिटमस टेस्ट है क्रिएशन ऑफ न्यू इंटरेस्ट। जहां भी आपको दिखे कि एक नया इंटरेस्ट क्रिएट हो रहा है आपके फेवर में, वो ट्रांसफर या वो ट्रांजैक्शन क्या होगा? सेल होगा। अब क्रिएशन ऑफ न्यू इंटरेस्ट हम कह रहे हैं एब्सोल्यूट भी हो सकता है और लिमिटेड भी हो सकता है, इट डज नॉट मैटर, बस सेल होने के लिए क्रिएशन ऑफ न्यू इंटरेस्ट होना चाहिए, ठीक है। नाउ अब ये जो क्रिएशन ऑफ न्यू इंटरेस्ट क्रिएट हुआ है, ये किसी प्रॉपर्टी में ही क्रिएट हुआ होगा, राइट? तो अब नेक्स्ट हमारा चीज आती है प्रॉपर्टी। वी ऑल नो प्रॉपर्टी आर ऑफ टू काइंड्स, मूवेबल एंड इमूवेबल प्रॉपर्टी। इमूवेबल प्रॉपर्टी को हम किससे डील करते हैं? टीपीए से। और सोगा में हम सिर्फ कौन सी प्रॉपर्टी की बात करते हैं? मूवेबल प्रॉपर्टी। दैट मींस इन सोगा वी ओनली डील विद मूवेबल प्रॉपर्टी एंड इमूवेबल प्रॉपर्टी इज अ पार्ट ऑफ टीपीए, राइट? तो सोगा में क्रिएशन ऑफ न्यू इंटरेस्ट हमेशा कौन सी प्रॉपर्टी में होगा? हमेशा मूवेबल प्रॉपर्टी में होगा। कार, एनीथिंग दैट इज मूवेबल, ठीक है, कोई भी ऐसी चीज जो मूवेबल प्रॉपर्टी है, हमेशा उसमें ही क्रिएशन ऑफ न्यू इंटरेस्ट होगा। क्रिएशन ऑफ न्यू इंटरेस्ट होगा मतलब वो सेल है। अब क्रिएशन ऑफ न्यू इंटरेस्ट एब्सोल्यूट हो या लिमिटेड हो, उससे हमें कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। अब नेक्स्ट आया, ये मैंने अभी आपको सिर्फ सेल बताया है ना, नेक्स्ट आया हमारा गुड्स। कि अब हम सेल समझ गए कि सेल क्या है मैम, अब नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है कि भाई गुड्स क्या है, ठीक है, गुड्स क्या होते हैं। तो पहले अभी मैंने आपको एग्जांपल दिया कि कौन सी प्रॉपर्टी डील करता है सोगा, मूवेबल प्रॉपर्टी में, है ना। तो ये गुड्स मूवेबल प्रॉपर्टी तो है, ये तो हमें मालूम है, ठीक है, लेकिन गुड्स हैं क्या? कौन से गुड्स, कैसे गुड्स, ठीक है। तो गुड्स कहाँ डिफाइन है? गुड्स डिफाइन है सेक्शन 2 क्लॉज 7 में, ऑब्वियसली डेफिनेशन क्लॉज में, ठीक है। तो गुड्स की डेफिनेशन क्या दी गई है? एवरी काइंड ऑफ मूवेबल प्रॉपर्टी, ये मैंने आपको बता ही दिया कि सोगा में हम हर तरीके की कौन सी प्रॉपर्टी से डील कर रहे हैं? मूवेबल प्रॉपर्टी से हम डील कर रहे हैं, लेकिन इसमें दो एक्सेप्शंस दिए हैं इस डेफिनेशन में जो सेक्शन 2 क्लॉज 7 में दिया है। एक है एक्शनेबल क्लेम्स और एक है मनी, ठीक है। इसका मतलब उन्होंने क्या बोला कि सोगा में गुड्स क्या है? सोगा में गुड्स हर काइंड ऑफ मूवेबल प्रॉपर्टी है, सारी मूवेबल प्रॉपर्टी इंक्लूडेड है सोगा में गुड्स में, लेकिन सिर्फ दो चीजें इंक्लूडेड नहीं है गुड्स में, क्या? फर्स्ट इज एक्शनेबल क्लेम्स एंड सेकेंड इज मनी। एक्शनेबल क्लेम्स हमें समझ में आता है, एक्शनेबल क्लेम्स कुछ नहीं होते हैं, अगेन ये हम टीपीए में पढ़ते हैं, अनसिक्योर्ड डेट,
ठीक है, कि किसी का आप पे उधार है, अनसिक्योर्ड डेट है, उनको हम एक्शनेबल क्लेम्स कहते हैं. ठीक है, तो एक्शनेबल क्लेम्स तो वैसे भी टीपीए का पार्ट है, एसआरए का पार्ट है, समझ आ गया हमें. ये इंक्लूड नहीं होंगे क्योंकि एक्शनेबल क्लेम कोई मूवेबल प्रॉपर्टी नहीं है ना, ये क्लेम है आपका, क्लेम टुवर्ड्स योर अनसिक्योर्ड डेट. इसको आप हिला नहीं सकते ना एक जगह से दूसरी जगह. ठीक है, तो एक्शनेबल क्लेम हमें समझ में आ गया कि मैम एक्शनेबल क्लेम इज नॉट अ मूवेबल प्रॉपर्टी, इज नॉट गुड्स, इसलिए वो गुड्स नहीं है. क्वेश्चन आता है भाई मनी पे. अब आप ये कह रहे हो कि गुड्स हर तरीके की मूवेबल प्रॉपर्टी है एक्सेप्ट एक्शनेबल क्लेम एंड एक्सेप्ट मनी. अब एक्शनेबल क्लेम समझ आ गया, लेकिन ये मनी क्यों इंक्लूड किया है इसमें? क्योंकि अगर आप ये कह रहे हो कि मनी इंक्लूडेड नहीं है तो फिर हम सेल कैसे करेंगे? भाई सेल में एक जना पैसे देगा, मनी देगा, और एक जना उसको कुछ सामान देगा, कुछ गुड्स देगा, है ना. बिना पैसों के तो सेल होने वाली नहीं है. हम कॉन्ट्रैक्ट में भी पढ़ते हैं कंसिडरेशन, क्विड प्रो क्यो, है ना, समथिंग फॉर समथिंग. आपको किसी चीज के बदले कोई चीज देनी पड़ेगी, कोई चीज फ्री में नहीं मिलेगी आपको. अगर कंसिडरेशन नहीं है तो वो सेल कंसिडर होगा ही नहीं, जैसे वो कॉन्ट्रैक्ट कंसिडर नहीं होता. तो भाई जब अगर पैसा इंक्लूड नहीं है तो मैं चीजें खरीदूंगी कैसे, वो सेल कैसे होगी मेरी, अगर मैं ये कह दिया कि मनी इज नॉट इंक्लूडेड. अब मनी इंक्लूडेड नहीं है सोगा में, मनी की जगह कौन सा वर्ड इंक्लूडेड है? प्राइस. पैसा इंक्लूडेड है, मनी की जगह वर्ड कौन सा यूज किया है सोगा में? प्राइस. अब अंतर क्या है प्राइस और मनी में? सिंपल सा बहुत छोटा अंतर है. प्राइस इज द करंट लीगल टेंडर. करंट लीगल टेंडर मतलब ऐसा पैसा जो अभी करंट लीगल वैल्यू होल्ड करता है. अब 1000 के और 500 के पुराने वाले नोट चले गए ना, इलीगल हो गए, क्या अब आप उन्हें यूज करके कोई सामान खरीद सकते हो बाजार से? नहीं खरीद सकते. क्यों? क्योंकि वो मनी तो है लेकिन वो प्राइस नहीं है. तो प्राइस क्या है? करंट लीगल टेंडर, ऐसा पैसा जो करंटली लीगल वैल्यू होल्ड करता है. आज आज जो पैसा लीगल वैल्यू होल्ड कर रहा है उसको ही तो आप देके कुछ वापस लोगे. कोई आपसे पुराने जमाने का सिक्का लेके या कोई आपसे पुराना 1000 का नोट लेके थोड़ी ना आपको दुकानदार सामान दे देगा, है ना. इसका मतलब सोगा में बड़ा ही करेक्ट डिफरेंशिएशन डाला है बिटवीन प्राइस एंड बिटवीन मनी. तो मनी इंक्लूडेड नहीं है सोगा में, क्या इंक्लूडेड है? प्राइस. प्राइस इज द करंट लीगल टेंडर, ऐसा पैसा जो करंट लीगल वैल्यू होल्ड करता है. क्यों? क्योंकि भाई जो ओल्ड मनी है या ओल्ड कॉइन्स है वो किस में आ जाएगा? वो सब मनी में आ जाएगा क्योंकि इनको भी हम खरीद सकते हैं. देखा होगा आपने चांदनी चौक में गड्डी मिलती है, या फिर जैसे शादियों में आप वो खरीद रहे हो माला, तो वो क्या है? वो सारा मनी है. आप क्या देके खरीद रहे हो? प्राइस देके. ठीक है, इसका मतलब सोगा में हमें किस चीज से मतलब है? सिर्फ और सिर्फ प्राइस से मतलब है, जो करंट लीगल वैल्यू होल्ड करता है. मनी तो बहुत सारी चीजें हो सकती हैं, पुराने कॉइन्स, पुराने नोट, पुराने पैसे, मनी तो वो सब कुछ है, लेकिन हमें किससे मतलब है? प्राइस से. इसका मतलब अभी गुड्स में हमने डेफिनेशन में क्या समझा 2 clause 7 में, कि गुड्स क्या है? गुड्स हर तरीके की मूवेबल प्रॉपर्टी है सिवाय दो चीजों को छोड़ के. क्या? फर्स्ट इज एक्शनेबल क्लेम्स एंड दूसरा इज मनी. मनी को क्यों एक्सक्लूड किया है? क्योंकि मनी की जगह हमने इंक्लूड किया है प्राइस को, जो 2 clause 10 में डिफाइन है. सोगा में प्राइस है कंसिडरेशन. ठीक है, आई होप दिस इज वेरी क्लियर टू यू. नाउ आई विल मूव फॉरवर्ड टुवर्ड्स द काइंड ऑफ गुड्स, कि काइंड ऑफ गुड्स हैं क्या. ठीक है, लेकिन इससे पहले हम काइंड ऑफ गुड्स समझें, एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट चीज है, या हम जो टॉपिक स्टार्ट करें, कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल ऑफ गुड्स.
दिस इज सेक्शन 4 क्लॉज 1. ठीक है, सबसे इंपॉर्टेंट सेक्शन है, सबसे डिटेल्ड में हम इस सेक्शन को पढ़ते हैं. क्यों? क्योंकि इस पूरे 4 क्लॉज 1 में एक ब्रीफ बता दिया है कि सोगा है क्या. ठीक है, तो अभी मैंने आपके साथ क्या डिस्कस किया, अभी मैंने आपके साथ डिस्कस किया कि व्हाट इज द मीनिंग ऑफ सेल एंड व्हाट इज द मीनिंग ऑफ गुड्स, कि सेल और गुड्स का मीनिंग है क्या. तो सेल का मीनिंग हमें बड़ा क्लियर हो गया, ट्रांजैक्शन है. ट्रांजैक्शन मतलब एनी काइंड ऑफ ट्रांसफर. अब ट्रांसफर का लिटमस टेस्ट क्या है, ट्रांसफर का लिटमस टेस्ट है क्रिएशन ऑफ न्यू इंटरेस्ट, कि अगर किसी भी इंसान के फेवर में कोई एक चीज देके नया इंटरेस्ट क्रिएट हो रहा है तो वो होगा ट्रांसफर. अब ट्रांसफर जो है वो एब्सोल्यूट भी हो सकता है और लिमिटेड भी हो सकता है. ट्रांसफर के नेचर पे सेल को कोई फर्क नहीं पड़ेगा. एब्सोल्यूट इंटरेस्ट में भी सेल हो सकता है और लिमिटेड इंटरेस्ट में भी सेल हो सकता है. ठीक है, तो एब्सोल्यूट इंटरेस्ट में क्या होगा, दैट मींस कंप्लीट ओनरशिप ट्रांसफर हो गई आपको, पूरी ओनरशिप मिल जाएगी आपको. ठीक है, एंड लिमिटेड इंटरेस्ट मतलब फॉर एग्जांपल लीज या मॉर्गेज, कि आपको लिमिटेड टाइम के लिए इंटरेस्ट क्रिएट हुआ है, अगर आप वो चीज प्रॉपरली फॉलो नहीं कर पाए तो आपका इंटरेस्ट वापस भी जा सकता है. ठीक है, तो लिमिटेड इंटरेस्ट एंड एब्सोल्यूट इंटरेस्ट. अब इंटरेस्ट होगा किस चीज में क्रिएट, ऑब्वियसली किसी प्रॉपर्टी में. तो सोगा कौन सी प्रॉपर्टी से डील करता है, मूवेबल प्रॉपर्टी से. क्यों? क्योंकि इमूवेबल प्रॉपर्टी से कौन डील करता है, टीपीए. तो सोगा ओनली डील्स विद द मूवेबल प्रॉपर्टी. अब मैं आई गुड्स की डेफिनेशन पे जो दी है सेक्शन 2 क्लॉज 7 में. तो गुड्स क्या डिफाइन करता है सोगा, गुड्स ये बोल रहा है एवरी काइंड ऑफ मूवेबल प्रॉपर्टी. ये मैंने आपको अभी बताया कि सोगा किससे डील कर रहा है, हर तरीके की मूवेबल प्रॉपर्टी से, अदर देन एक्शनेबल क्लेम्स एंड मनी. इसमें एक्शनेबल क्लेम और मनी इंक्लूडेड नहीं है. एक्शनेबल क्लेम हमें समझ आ गया, एनी काइंड ऑफ अनसिक्योर्ड डेट, क्योंकि वो क्लेम है तो वो मूवेबल प्रॉपर्टी तो वैसे ही नहीं हो सकता है क्योंकि वो टीपीए में इंक्लूडेड है. फिर नेक्स्ट हमने समझा मनी. भाई मनी क्यों इंक्लूडेड है, क्योंकि कंसिडरेशन के बिना तो सेल होगा ही नहीं. तो मनी की जगह सोगा में क्या वर्ड यूज किया गया है, प्राइस, 2 क्लॉज 10, क्योंकि प्राइस क्या है, प्राइस है एक करेंट लीगल टेंडर. प्राइस इज द करेंट लीगल टेंडर, मतलब ऐसा पैसा जो करंटली लीगल वैल्यू होल्ड करता है. ठीक है, इसको देकर ही आप सेल कर सकते हो, सामान ले सकते हो. मनी पुराने कॉइन्स, पुराने पैसा भी हो सकता है, लेकिन प्राइस क्या है, प्राइस है करंट लीगल टेंडर. करेक्ट, अब मैं आई हूं कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल ऑफ गुड्स पे, क्योंकि हमने दोनों वर्ड्स का मतलब समझ लिया कि सेल क्या है और गुड्स क्या है. ठीक है, तो अब हमें यह जानना जरूरी है कि सेल ऑफ गुड्स का कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है. तो सेल ऑफ गुड्स का कॉन्ट्रैक्ट दो चीजें हो सकती हैं, सेल एंड एग्रीमेंट टू सेल. जब मैं लिख रही हूं सेल एंड एग्रीमेंट टू सेल, सेल मतलब मैंने आपको अभी बताया सेल में ओनरशिप कैसे ट्रांसफर होती है, इमीडिएटली तुरंत आपको ओनरशिप मिल जाएगी. और एग्रीमेंट टू सेल में मतलब अभी आपने सिर्फ एग्रीमेंट किया है, इसका मतलब आपके पास ओनरशिप कब आएगी, फ्यूचर में. लेकिन ये दोनों ही सोगा का पार्ट है. एग्रीमेंट टू सेल में भले ही आपके पास ओनरशिप फ्यूचर में आएगी, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि वो कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल ऑफ गुड्स नहीं है, वो भी कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल ऑफ गुड्स है. इसीलिए मैंने यहाँ पे दोनों चीजें लिखी हैं, सेल भी एंड एग्रीमेंट टू सेल भी. तो सोगा का दोनों ही पार्ट है. सेल मतलब जहां पे मेरे पास तुरंत ओनरशिप ट्रांसफर होगी, मतलब मैं दुकान पे गई, मैंने पैसे दिए, तुरंत उसने मुझे सामान दे दिया, तो मेरे पास तुरंत ओनरशिप ट्रांसफर हो गई. एग्रीमेंट टू सेल मतलब कि मेरे पास, मैंने एग्री कर लिया उससे खरीदने या बेचने के लिए, लेकिन ओनरशिप बाद में ट्रांसफर होगी, फ्यूचर में. लाइक फॉर एग्जाम्पल कि आप दुकान वाले के पास गए बेयर एक्ट लेने, फर्स्ट सिचुएशन, उसके पास बेयर एक्ट है,
आपने कैश दिया, उसने आपको बैराग दे दिया, ओनरशिप तुरंत मिल गई, तो ये क्या है? सेल है। दूसरी सिचुएशन, आप दुकान वाले के पास गए, आपने उसे पैसे दिए, उसने बोला कि भैया बैराग तो खत्म हो गए, आप कल आके ले जाना, कल नया स्टॉक आएगा। ठीक है, आपने उसे पैसे भी दे दिए, आप उसने आपको बोल दिया कि ठीक है आपके पैसे मैंने जमा कर लिए, आप कल आके बैराग ले जाना। तो दिस इज व्हाट, दिस इज अग्रीमेंट टू सेल। क्या आपने उससे अग्रीमेंट नहीं कर लिया खरीदने का? क्या उसने आपके पैसे रख के अपना इंटेंशन क्लियरली नहीं बता दिया कि हाँ जैसे ही कल बेयर एक्ट आएगा भैया मैं आपको दे दूंगा? लेकिन क्या आपके पास बेयर एक्ट आज है, अभी है? नहीं। कब आएगा? कल आएगा। मतलब एग्रीमेंट टू सेल इज ऑल्सो सेल, वो भी सेल का ही पार्ट है, बस एक ही डिफरेंस है ओनरशिप का। सेल में ओनरशिप तुरंत मिलेगी और एग्रीमेंट टू सेल में ओनरशिप फ्यूचर में मिलेगी, लेकिन ये दोनों ही कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सोगा है। आप ये नहीं कह सकते कि जब तुरंत सामान मिल जाए बस तभी सेल होगा, नहीं। एग्जैक्टली, इसलिए उसका नाम ही रखा है सेल, कि जब तुरंत आप मुझे ओनरशिप दे रहे हो तो वो सेल है, और अगर आप मुझे ओनरशिप फ्यूचर में दे रहे हो, कभी भी एक घंटे बाद दो, अमेजोन से आप सामान ऑर्डर कर रहे हो, तो आपने एग्रीमेंट टू सेल कर लिया ना, वो सेल तो नहीं है। क्यों? क्योंकि आपने उसको पैसा पे कर दिया, उसने आपका ऑर्डर एक्सेप्ट कर लिया, लेकिन वो आपको ऑर्डर डिलीवर कब करेगा? दो दिन बाद। तो क्या आपके पास ओनरशिप आई? नहीं। तो वो क्या है, सेल या एग्रीमेंट टू सेल? ऑब्वियसली एग्रीमेंट टू सेल। तो दोनों में बस एक ही डिफरेंस है कि सेल में तुरंत ओनरशिप मिल जाएगी और एग्रीमेंट टू सेल में बस फ्यूचर में ओनरशिप मिलेगी। सिर्फ इतना ही डिफरेंस है। अगर आपने अमेजोन ब्लिंकिट से कोई चीज ऑर्डर करी, यू ऑर्डर्ड एप्पल, एप्पल ऑर्डर करा आपने ब्लिंकिट से, तो वो आपके घर कितनी देर बाद आएगा? 10 मिनट, 15 मिनट। तो क्या वो सेल है या एग्रीमेंट टू सेल है? एग्रीमेंट टू सेल है। मैंने कहा ना, तुरंत ओनरशिप, एक हाथ ले एक हाथ दे, तो सेल है। अगर 5 मिनट, 10 मिनट, 2 दिन, 3 दिन, फ्यूचर में आ रही है ओनरशिप, बाद में कभी आ रही है, तो क्या है? एग्रीमेंट टू सेल। क्यों हम ये कह रहे हैं कि ये भी सोगा का पार्ट है? जब आपने ब्लिंकिट से एप्पल ऑर्डर किया, पैसे भी पे कर दिए आपने, आपको एप्पल 15 मिनट बाद मिलने वाले हैं, लेकिन अब ब्लिंकिट किसी वजह से आपके लिए एप्पल्स डिलीवर नहीं कर पाता है, तो क्या आपको अपने पैसे वापस रिफंड लेने का या एप्पल्स लेने का राइट नहीं मिलेगा? क्योंकि अगर सिर्फ सेल ही होता सोगा का पार्ट, तो आपको राइट नहीं मिलता, है ना? लेकिन एग्रीमेंट टू सेल भी सोगा का ही पार्ट है, कि भले ही आपने एक बार एग्री कर दिया सामने वाले को और सामने वाले ने आपका एग्रीमेंट एक्सेप्ट कर लिया, तो अब उसको डिलीवरी देनी ही पड़ेगी। क्यों? क्योंकि ओनरशिप आपके पास कब आएगी? फ्यूचर में आएगी। ठीक है, इसी से ही हम दो चीज लेके आते हैं, दैट इज द गुड्स। कि गुड्स कितने तरीके के होते हैं? दो तरीके के, एक एग्जिस्टिंग गुड्स और एक फ्यूचर गुड्स। ठीक है, एग्जिस्टिंग गुड्स मतलब जो तुरंत सेलर के पास प्रेजेंट है एट द टाइम ऑफ सेल। आप गए सेलर के पास, ये मोबाइल फोन तुरंत है, पैसे दिए ले लिया, तो ये कैसा गुड है? एग्जिस्टिंग गुड, तुरंत सेलर के पास है। फ्यूचर गुड, आप गए कोई सामान लेने, लेकिन सेलर के पास उस समय वो गुड्स मौजूद नहीं है, तो वो कैसा गुड है? फ्यूचर गुड्स। सेलर के पास उस समय वो गुड मौजूद नहीं है, मतलब उसके पास खुद भी फ्यूचर में आएगा तो ही वो आपको दे पाएगा। ठीक है, तो एग्जिस्टिंग गुड्स आर समथिंग जो मेरे पास, आई मीन सेलर के पास तुरंत मौजूद है। ठीक है, एंड फ्यूचर गुड्स आर जो सेलर के पास तुरंत मौजूद नहीं है, वो खुद इनको पहले लाएगा अपने पास और फिर आपको देगा। ठीक है, तो एग्जिस्टिंग गुड्स का हमेशा क्या होता है? सेल, ऑब्वियसली मेरे पास मौजूद है तो मैं आपको तुरंत दे दूंगी। और फ्यूचर गुड्स का क्या होगा? एग्रीमेंट टू
सेल, आपने ऑर्डर कर दिया, अभी मेरे पास नहीं है लेकिन मैं आपको कल दे दूंगी, मतलब कल दे दूंगी मतलब कभी भी दे दूंगी। तो इसमें ओनरशिप हमेशा फ्यूचर में आएगी, इसीलिए दीज आर दी फ्यूचर गुड्स एंड एग्जिस्टिंग गुड्स जो सेलर के पास एट द टाइम ऑफ सेल प्रेजेंट है, सेलर उनको पोजेस करता है एट द टाइम ऑफ सेल, करेक्ट। नाउ दिस वॉज द ब्रीफ इंट्रोडक्शन अबाउट सोगा। अब नेक्स्ट हम बिकॉज दिस वॉज अ डेमो लेक्चर सो आई हैव टू कीप इट शॉर्ट एंड ब्रीफ, सो मैं आपको तुरंत एक बार रिवाइज करा देती हूँ हमने आज क्या क्या पढ़ा। सेल ऑफ गुड्स एक्ट, ट्रांजैक्शन या ट्रांसफर होता है सेल, क्रिएशन ऑफ न्यू इंटरेस्ट होता है उसमें, एब्सोल्यूट भी हो सकता है और लिमिटेड भी हो सकता है। एब्सोल्यूट इंटरेस्ट में ओनरशिप मिलती है और लिमिटेड इंटरेस्ट में ओनरशिप नहीं मिलती है, कुछ टाइम बाद मिल सकती है बट तुरंत नहीं मिलेगी। किस काइंड ऑफ प्रॉपर्टी को डील करता है सोगा, मूवेबल प्रॉपर्टी को, इमूवेबल प्रॉपर्टी इज डेल्ट बाय टीपीए। देन हमने गुड्स की डेफिनेशन पढ़ी, गुड्स क्या है, 2 clause 7 में डिफाइंड है, एवरी काइंड ऑफ मूवेबल प्रॉपर्टी अदर देन एक्शनेबल क्लेम्स एंड मनी। एक्शनेबल क्लेम क्या है, अनसिक्योर्ड डेट है, और मनी इंक्लूड क्यों नहीं किया है, क्योंकि सोगा में मनी की जगह क्या यूज किया गया है, प्राइस, दैट इज दी करंट लीगल टेंडर। फिर हमने पढ़ा कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल ऑफ गुड्स, इसमें दो ही बातें होती हैं, या तो सेल होगा या एग्रीमेंट टू सेल होगा। सेल मतलब तुरंत कोई सामान आपको मिल जाएगा, तुरंत इमीडिएट ओनरशिप ट्रांसफर अगर हो रही है तो वो सेल है, और अगर ओनरशिप कभी भी आपके पास फ्यूचर में आ रही है तो वो क्या है, एग्रीमेंट टू सेल है। इसीलिए मैंने आपको गुड्स पढ़ाए कि गुड्स दो तरीके के हैं, एक एग्जिस्टिंग गुड्स हैं और एक फ्यूचर गुड्स हैं। एग्जिस्टिंग गुड्स मतलब जो उस समय सेलर के पोजेशन में है, उसके पास मौजूद हैं, तो उनका तो सेल हो जाएगा, तुरंत आपको दे देगा। और फ्यूचर गुड्स जो उस समय खुद ही सेलर के पास नहीं है, तो ऑब्वियस सी बात है वो आपको कल ही देगा। अब कल देगा दैट मीन्स आपके पास ओनरशिप कब आएगी, फ्यूचर में, तो वो क्या होगा, एग्रीमेंट टू सेल होगा। तो सिंपल से आपको डिफरेंस याद रखना है, सोगा में दोनों ही चीजें आएंगी, सेल भी और एग्रीमेंट टू सेल भी। सेल इज तुरंत ओनरशिप ट्रांसफर एंड एग्रीमेंट टू सेल इज फ्यूचर में आपके पास ओनरशिप ट्रांसफर होगी। यस, वन मोर बेसिक थिंग कि सोगा में कितने चैप्टर्स और सेक्शंस हैं, तो सोगा में 7 chapters and 66 sections हम पढ़ते हैं। सोगा का एनफोर्समेंट डेट क्या है, सोगा का एनफोर्समेंट डेट है 1 July 1930। सोगा एनफोर्स्ड हुआ 1 July 1930 को, और इसका पेरेंट एक्ट कौन सा है, पेरेंट एक्ट है इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट। क्यों, क्योंकि 1930 से पहले सोगा के सारे प्रोविजंस कहाँ दिए थे, इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में दिए थे। फिर 1930 में ये सोगा एक सेपरेट एक्ट बना दिया गया और कॉन्ट्रैक्ट से सोगा वाले प्रोविजंस को रिमूव कर दिया गया, ठीक है। सो दिस वॉज द वेरी बेसिक अबाउट सोगा। प्लीज डू शेयर एंड सब्सक्राइब द वीडियो, एंड प्लीज डू मेंशन इन द कमेंट सेक्शन इफ यू वांट मोर लेक्चर्स ऑन सोगा टू बी अपडेटेड। वी विल डेफिनेटली गेट बैक विद मोर वीडियोस। थैंक यू एवरीवन, हैव अ नाइस डे।